दिस इज माई यूट्यूब चैनल, नॉट योर चैनल। ठीक है। आप लोग देख रहे हैं ऐसे आज अनबॉक्सिंग बनाने जा रहा हूँ। ये देखिए हम आज ऐसा चीज अनबॉक्सिंग करेंगे। क्या है ये, आप लोग कमेंट करके बताओ। अरे क्या बताएगा, खोलने के बाद देखिएगा क्या। ठीक है आज में, अरे तालियां तो दे दो भाई। क्या बताओ, वेरी एक्साइटेड हो रहा है आज में। ये है पोको M6 Pro 5G का है। वाओ, वेरी अमेजिंग। आज ले लिया है मैंने पोको का मोबाइल, आज 5G वाला ले लिया है। ये दिखाओ, ये दिखाओ, ये दिखाओ, ये दिखाओ। वेरी एक्साइटेड हुआ। पहले देखना पड़ेगा यहाँ पर क्या क्या है, पहले देख लेता हूँ पहले। ओ भाई ये देखो, वाओ क्या सुपर लग रहा है। वाओ, वेरी अमेजिंग। मेड इन इंडिया। 128 GB। पहले मॉडल देखो इसको, 230765C4PI। ओके। इंडिया सर्च 1.6 या वेट है इसका। बॉडी साइज। पहले इसको हम लोग स्विच ऑन करेंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा। हो गया, स्विच ऑन हो गया है देखो। और यहाँ पर क्या क्या मिलता है देखना पड़ेगा। ये है सिम। ये देखो, ये दिखाओ इधर में। भाई ये देखो, ये है सिम वाला। और इधर में क्या है, ओ भाई ये भाई कवर है इसका। वाह सुपर कवर है ये देखो नाइस। पहले तो हम चार्जर वगैरह देख लेंगे। ये देखो 22.5 वोल्ट का चार्जर है ये टाइप सी वाला केबल है। पहले सेटिंग में जाएंगे इसका। पहले हम 128 GB का है ये स्ट्रॉन्ग, या इसका है। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। पोको 5G। इसका USB केबल लगा के देख लेंगे। अच्छा है, ठीक है। सिम वगैरह लेगा तो ये जाओ अभी। अब 12,000 का प्राइस है ये मोबाइल। 5G का है, बहुत अच्छा मोबाइल है, आप लोग भी ले लो। इसका हम कैमरा टेस्ट, ठीक है कैमरा टेस्ट करेंगे अभी हम। इसका कैमरा टेस्ट करेंगे। वाओ ये देखो, ये देखो, ये देखो, अच्छा आ रहा है। वीडियो भी जूम करके देखेंगे। इसका सेल्फी वगैरह देख लेंगे हम। रिकॉर्ड हो रहा है। सुपर है, सुपर है। ठीक है भाई, इसके लिए एक मोबाइल लाइक करो, कमेंट करो कैसा है आप लोग। ठीक है। कितना प्राइस में ले लिया। ओके। यहाँ भी हमने 12,000 रुपया में ले लिया। तो भाई हम लोग एक मोबाइल ले लिया, आप लोग भी जल्दी खरीद के लो। यहाँ ऑनलाइन में 12,000 रुपया है। ओके।